तो ये है मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग का सोल्डरिंग प्रोसेस। इस समय जो आपके सामने है वो एलसीडी और माइक सोल्डरिंग कर रहा है पीबीए में, देख सकते हैं आप। ये उसने सोल्डरिंग कर दी है माइक और एलसीडी की, और अभी वो कन्वेयर लाइन में रख रहा है और अगली पीबीए उठा रहा है। तो बने रहिए मेरे इस चैनल में, ऐसे ही मैं आपके लिए वीडियो डालते रहूँगा। धन्यवाद।